टाइम में आपका स्वागत करती हूँ। जानेंगे आखिर क्या है डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी का सच। नमस्कार सर। नमस्कार। क्या नाम है सर आपका? मेरा नाम बलविंदर सिंह है जी। सर कब से आ रहे हो आप डेरे के अंदर? मैं जी 25 साल से डेरे के अंदर जुड़ा हुआ हूँ। सर आप आ रहे हो 25 सालों से, कैसा माहौल देखा है आपने? माहौल तो मैडम जी ऐसा सुकून, शायद हमारे को जो जन्नत कहते हैं ना, जिसको हमारे को शायद जन्नत में भी जाके ना मिले जो यहाँ आने से सुकून मिलता है। सर जो भी लड़कियाँ डेरे के अंदर आती हैं, लगता है आपको सुरक्षित है? सुरक्षित है जी। हमारे बच्चे हमारे से जिद करते हैं, कई बार हमारी ऐसी मजबूरी होती है कि हमको यहाँ आने के लिए खर्चा नहीं दे पाते हैं जी। तो हमारी आत्मा बहुत दुखी होती है। तो हमारा जो कुछ भी है दे रहा है। सर समाज भलाई के लिए संत जी ने क्या कार्य किए हैं? संत जी ने बहुत कार्य किए हैं जी। जैसे नशा है नंबर 1 पर, जो संसार को बिल्कुल ख़त्म कर रखा, इसकी जड़ों को ख़त्म कर रहा है नशे के ख़िलाफ़। और दूसरा जो गरीब जैसे ये हमारे छोटे बच्चे हैं, इनके माँ बाप पढ़ाई का खर्चा नहीं दे सकते हैं तो उनको पढ़ाई का खर्चा दे रहे हैं। जो गरीब अपंग हैं, जिनके हाथ पैर से ही काम नहीं करते हैं तो उनको खर्चा दे रहे हैं। हम भी, हमारे को भी ऐसा फल प्राप्त हो रहा है गुरु जी के ज़रिए से कि हम भी किसी की सेवा, मानव की सेवा कर सकें। सर आज समाज में संत जी नहीं हैं तो क्या बुराइयां फैलती नज़र आ रही हैं? देखो जी, संत जी वैसे तो हम तो ऐसा फील नहीं करते कि संत जी हमारे बीच नहीं है। संत जी हर समय हमारे साथ हैं। सर समाज के अंदर क्या प्रभाव पड़ रहा है इसका? समाज के अंदर देखो जी, थोड़ा बहुत तो प्रभाव पड़ता है संत जी के ना होने से। बाकी जो जी पुराना जुड़ा हुआ है, जिनको विश्वास है, जो उसको भगवान मानते हैं, उसके लिए कुछ भी नहीं है। चाहे संत जी कहीं हैं, वो हमारे साथ है हमेशा, और साथ थे और साथ भी रहेंगे। सर इतना कुछ गंद दिखाया गया मीडिया चैनलों पर, क्या कहना चाहोगे आप? मीडिया चैनल तो मैडम जी देखो, आजकल पैसा है। जो पैसा दे के इंसान क्या नहीं कर सकता है। इंसानियत बिक रही है जी। सर आज लगता है हमारे समाज को संत जी की ज़रूरत है। संत जी की ज़रूरत है जी, ताकि ये देखो संत जी के ये जो बुराइयाँ फिर से दोबारा, उनके जाने से दोबारा फिर फैलने लगी हैं। फिर ड्रग्स वगैरह और ये जो शराब के छोटे नशे हैं, घर में हमारे ऐसी हालत हो गई है कि महिलाएं हैं जो वो अपनी मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों का पालन पोषण कर रही हैं, कहीं झाड़ू लगा रही हैं, कहीं कुछ कर रही है, और जो बंदे हैं उनके, वो अपना जो पैसा तेला कमाते हैं सब उसमें नशे में जा रहा है। उनका कर की तरफ कोई ध्यान नहीं। सरकार से क्या मांग करोगे सर? सरकार से यही मांग करेंगे जी कि जो हमारे को न्याय मिलना चाहिए, न्याय जो सच्चाई है, जिसको सच कहते हैं ना, हमारे को सच्चाई सामने आनी चाहिए और हम सरकार से कोई निवेदन नहीं करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। जैसे कि आप देख सकते हैं लगातार लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनका यही कहना है कि संत जी की आज समाज को ज़रूरत है। हमारे जो समाज में नशा बुराइयां फैल रही हैं, संत जी का ऐसे में आना बेहद ज़रूरी है। आपकी जो भी राय है कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर लिखिएगा। बहुत